Assalamualaikum and good morning, level 6. Today we are going to read our first unit of English and our lesson name is The Selfish Giant. Selfish कहते हैं मतलबी को, giant कहते हैं देव का मत बहुत ही बड़ा. Every afternoon as they were coming from school, हर दोपहर जब वो स्कूल से आ रहे होते थे, the children used to go and play in the giant's garden. बच्चे जो थे वो आदि थे जाने के और खेलने के giant's garden में. It was a large, lovely garden. ये काफ़ी बड़ा और ख़ूबसूरत गार्डन था, बाग था, with soft green grass जो कि नरम हरी घास से हरा भरा था. Here and there over the grass stood beautiful flowers like stars. हर जगह पर फूल खिले हुए थे सितारों की मानंद. एंड देयर वर 12 पीच ट्रीज और वहाँ पर 12 पीच के ट्रीज थे. इन द स्प्रिंग टाइम ब्रोक आउट इनटू डेलिकेट ब्लॉसम्स ऑफ पिंक एंड पर्ल. जिस पर स्प्रिंग के वक्त पिंक और पर्ल के कलर के जो है वो फूल खिलते थे. एंड इन द ऑटम और ख़ज़ां के वक्त बोर रिच फ्रूट उगते थे. द बर्ड सेट ऑन द ट्रीज, परिंदे दरख्तों पर बैठते थे. एंड सेंग सो स्वीटली, और बहुत ही मीठे सुर लगाते थे. दैट द चिल्ड्रन यूज टू स्टॉप देयर गेम्स इन ऑर्डर टू लिसन टू दैम. और बच्चे अपना गेम रोक कर या अपना खेल रोक कर उनको सुनते थे. हाउ हैप्पी वी आर हेयर, हम कितने खुश थे यहाँ पर. दे क्राइड टू ईच अदर, वो एक दूसरे को चिल्ला कर बताते थे. वन डे, एक दिन, द जॉइंट कम बैक, आखिरकार वो जॉइंट, वो जो देव कामत शख्स था वो वापस आ गया. ही हैड बीन टू विजिट हिज फ्रेंड, वो अपने दोस्त के पास गया हुआ था. द कॉर्निश ऑग्रे एंड हैड स्टेड विद हिम फॉर 7 years, और 7 साल वहीं उसके पास रहा. आफ्टर द 7 years वर ओवर, जब 7 साल पूरे हो गए, ही हैड सेड ऑल दैट ही हैड टू से, for his conversation was limited and he determined to return to his own कैसल. उससे जो कुछ करना था उसने किया और उसके बाद वो अपने महल में वापस आ गया. When he arrived, जब वो पहुंचा, he saw children playing in the garden. उसने देखा कि बच्चे गार्डन में खेल रहे हैं. What are you doing there? तुम यहाँ क्या कर रहे हो? He cried in a very gruff voice. वो बहुत ही सख्त आवाज़ में चिल्लाया. And the children ran away, और तमाम बच्चे भाग गए. My own garden is my own garden. मेरा बाग सिर्फ मेरा बाग है, said the giant ने कहा. Anyone can understand that? क्या किसी को समझ आया? I will allow nobody to play in it but myself. मैं किसी को इजाज़त नहीं दूंगा यहाँ खेलने की, सिर्फ मैं हूँ जो इसका मालिक हूँ. So he built a high wall all round it and put up a notice board. तो उसने उसके इर्द गिर्द जो है एक बड़ी वॉल बनवा दी और उस पर एक नोटिस लगा दिया, एक Trespassers will be prosecuted. अगर किसी ने इसको क्रॉस किया या कोई इसके अंदर आने की कोशिश करता है तो उसके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाएगी. He was a very selfish giant. वो बहुत ही ज़्यादा मतलबी giant था. The poor children had now nowhere to play. अब जो बेचारे गरीब बच्चे थे उनके पास खेलने के लिए कोई जगह नहीं थी. They tried to play on the road. उन्होंने सड़क पर खेलने की कोशिश की. But the road was very dusty and full of hard stone. लेकिन जो सड़क थी वो मट्टी से भरी हुई थी या गर्द से अटी हुई थी और सख्त पत्थरों की बनी हुई थी. And they did not like it. और उन्हें वो पसंद नहीं थी. They used to wander round the high wall when their losses were over and talk about the beautiful garden inside. How happy we were there, they said to each other. वो सारा दिन उस दीवार के इर्द गिर्द घूमते रहते और एक दूसरे को कहते कि हम कितने खुश थे. Then the spring came, और आखिरकार बाहर आई. And all over the country there were little blossom and little birds. और हर तरफ बाहर अपना रंग दिखा रही थी और परिंदे चहचहा रहे थे. Only in the garden, लेकिन बाग में, of the selfish giant, it was still winter. अब तक ठंड थी. The bird did not care to sing in it. परिंदे वहाँ पर चहचहाना पसंद नहीं करते थे. As there were no children, वहाँ पर बच्चे नहीं थे. And the trees forgot to blossom, और दरख्त खिलना भूल गए थे. Once a beautiful flower put its head out from the grass, but when it saw the notice board, it was so sorry for the children that it slipped back into the ground again and went off to sleep. The only people who were pleased were the snow and the frost. Spring has forgotten his garden.
they cried, so we will live here all the year round. आखिरकार वो जो दरख्त है, चूँकि वो आती थी उन बच्चों की आवाज़ें सुनने के, परिंदों की चहचहाने की आवाज़ें सुनने के, लेकिन जब उसने सबको मना कर दिया उस गार्डन में आने से, तो उसके हर जगह बाहर पहुंच चुकी थी, लेकिन उसके गार्डन में ना तो फूल खिले थे और ना ही दरख्त थे और ना ही परिंदे चहचहा रहे थे. कवर्ड अप द ग्रास विद द ग्रेट वाइट क्लॉक, अब तक उसके गार्डन में जो है बर्फ़ जमी हुई थी. एंड द फ्रॉस्ट पेंटेड ऑल ट्रीज सिल्वर, और जितनी भी बर्फ़ गिर चुकी थी उसने तमाम दरख्तों को एक सफ़ेद रंग दे दिया था. देन दे इन्वाइटेड द नॉर्थ विंड टू स्टे विद दैम एंड ही केम, आखिरकार वहाँ नॉर्थ विंड आई. ही वॉज wrapped in furs and he roared all day about the garden and blew the chimney pots down. This is a delightful spot, he said. We must ask the hail on a visit. So the hail came every day for 3 hours. He rattled on the roof of the castle while he broke most of the slates. And then he ran round and round the garden as fast as he could go. He was dressed in grey and his breath was like ice. वो रोज़ाना उस गार्डन में वॉक करता, इधर उधर के चक्कर लगाता. I cannot understand why the spring is so late in coming. वो कहता मुझे समझ नहीं आ रही कि मेरे गार्डन में या मेरे बाग में बाहर इतनी देर क्यों लगा रही है आने में. Said the selfish giant as he sat at the window, जैसे ही वो खिड़की के करीब बैठा. And looked out, और बाहर देखा. At his cold white garden, अपने बाग की तरफ देखा. I hope there will be a change in the weather. हो सकता है कि मौसम की तब्दीली का असर हो. But the spring never came, लेकिन बाहर कभी नहीं आई. Nor the summer. The autumn gave golden fruit to every garden, but to the giant's garden she gave none. ऑटम ने जो है हर गार्डन को फ्रूट दिए, लेकिन जाइंट्स के गार्डन में कुछ भी ऐसा नहीं हुआ. ही इज़ टू सेल्फिश, वो बहुत ज़्यादा मतलबी था. शी सैड, सो इट वॉज ऑलवेज विंटर देयर, वहाँ हमेशा ठंड रहती. एंड द नॉर्थ विंड एंड द हेल एंड द फ्रॉस्ट एंड द स्नो डांस्ड अबाउट थ्रू द ट्रीज, और हर वक्त दरख्तों पर बर्फ़ जमी रहती. वन मॉर्निंग द जाइंट वॉज लाइंग अवेक इन बेड व्हेन ही हेयर्ड सम लवली म्यूजिक. एक सुबह जब वो अपने बेड पर लेटा हुआ था, उसने अचानक से एक खूबसूरत म्यूज़िक की आवाज़ सुनी. इट साउंडेड सो स्वीट टू हिज एयर दैट ही थॉट इट मस्ट बी द किंग्स म्यूजिशियन आउटसाइड. उसने सोचा कि ये लाजमी है कि यहाँ से किंग के जो म्यूजिशियंस हैं वो गुजर रहे हो. इट वॉज रियली ओनली अ लिटिल लिनेट सिंगिंग आउटसाइड हिज विंडो. लिनेट कहा जाता है ये जो परिंदे चहचहाते हैं उनकी आवाज़ को, जैसे कोई मौसीकार सिंग कर रहा हो. उसने कहा कि हो सकता है कि ये आउटसाइड पर जो है सिंगिंग कर रहे हो. बट इट वॉज सो लॉन्ग नाइस सिंस ही हैड हेयर्ड अ बर्ड सिंग इन हिज गार्डन. लेकिन ये काफ़ी अर्सा हो चुका था कि इसने कोई ऐसी आवाज़ नहीं सुनी थी जैसे कि परिंदे इसके बाग में चहचहाते हों. दैट इट सीम टू हिम टू बी द मोस्ट ब्यूटीफुल म्यूज़िक इन द वर्ल्ड, जो कि इसे अब दुनिया का सबसे खूबसूरत जो है म्यूज़िक महसूस हो रहा था. Then the hail stopped dancing over his head and the north wind ceased roaring and a delicious perfume came him through the open casement. और अचानक से वो जो विंड थी उसकी वो जो है गर्द छट गई और अचानक से उसे एक बहुत ही ज़्यादा अच्छे परफ्यूम की खुशबू महसूस हुई. I believe the spring has come at last. मैंने सोचा है कि अब बाहर आ चुकी है. said the giant. giant ने कहा. and he jumped out of bed and looked out. वो उसने अपने बेड से छलांग लगाई और बाहर की तरफ देखा. what did he see? उसने क्या देखा? he saw a most wonderful sight. उसने एक बहुत ही खूबसूरत मंजर देखा. थ्रू अ लिटिल होल, एक छोटे से सुराख के ज़रिए, इन द वॉल, दीवार में, द चिल्ड्रन हैड क्रेप्ट इन, बच्चे रेंगते हुए अंदर आ गए थे. एंड दे वर सिटिंग इन द ब्रांचेस ऑफ द ट्री, और वो दरख्तों की शाखों पर बैठे हुए थे. इन एवरी ट्री दैट ही कुड सी देयर वॉज अ लिटिल चाइल्ड. थ्रू अ लिटिल हॉल, वो जो छोटा सा सुराख था दीवार में, उससे बच्चे रेंगते हुए अंदर आ गए. इन एवरी ट्री दैट ही कुड सी देयर वाज अ लिटिल चाइल्ड, हर दरख्त पर वो देख सकता था कि कोई ना कोई बच्चा मौजूद था. एंड द ट्री वर सो ग्लैड टू हैव चिल्ड्रन बैक अगेन, और दरख्त बहुत खुश थे बच्चों को वापस देखकर. दैट दे हैड कवर्ड देमसेल्व्स विद ब्लॉसम एंड वर वेविंग देयर आर्म्स जेंटली अबव द चिल्ड्रंस हेड, और वो अपनी बाजुओं को लहरा रहे थे बच्चों के सरों पर. द बर्ड्स, और परिंदे, वर फ्लाइंग अबाउट एंड ट्विटरिंग द डिलाइट, परिंदे चहचहा रहे थे. एंड द फ्लावर्स वर लुकिंग अप थ्रू द ग्रीन ग्रास एंड लाफिंग, और फूल जो है
मुस्कुरा रहे थे या हंस रहे थे। इट वॉज अ लवली सीन, ये बहुत ही खूबसूरत मंजर था। ओनली इन वन कॉर्नर वॉज इट स्टिल विंटर, सिर्फ एक कोने में अब भी विंटर था। इट वॉज द फॉर्थेस्ट कॉर्नर ऑफ द गार्डन एंड इन इट वॉज स्टैंडिंग अ लिटिल बॉय, और वहाँ पर एक छोटा लड़का खड़ा हुआ था। ही वॉज सो स्मॉल, वो बहुत छोटा था, दैट ही कुड नॉट रीच अप टू द ब्रांचेस ऑफ द ट्री, यहाँ तक कि वो उन दरख्तों की शाखों तक नहीं पहुँच सकता था। एंड ही वॉज वंडरिंग ऑल अराउंड, और वो हैरत के आलम में इधर उधर देख रहा था। Crying bitterly, the poor trees was still quite covered with the frost and snow, और वो दरख्त अब भी बर्फ़ से ढके हुए थे। And the north wind was blowing and roaring above it. Climb up, little boy, said the tree. उसने दरख्त ने कहा ऊपर चढ़ो। And it bent its branches down as low as it could. और उसने अपनी शाखें नीचे की तरफ झुका दी जितनी कि वो झुका सकता था। But the boy was too tiny. लेकिन लड़का बहुत ज़्यादा छोटा था। And the giant's heart melted as she looked out. और वो जो जाइंट था, वो जो द्योकामा शख्स था, उसका दिल पिघल गया जब उसने बाहर ये मंजर देखा। हाउ सेल्फिश आई हैव बीन, उसने सोचा मैं किस कदर खुदगर्ज बन गया था। ही सेड, नाउ आई नो व्हाई स्प्रिंग वुड नॉट कम हियर, मुझे अब समझ आया कि मेरे बाग में बाहर क्यों नहीं आ रही थी। आई विल पुट दैट पुअर लिटिल बॉय ऑन द टॉप ऑफ द ट्री एंड देन आई विल नॉक डाउन द वॉल एंड माई गार्डन शेल बी द चिल्ड्रंस प्ले ग्राउंड फॉर एवर एंड एवर। उसने सोचा कि मैं उस बच्चे को जाकर दरख्त की सबसे ऊंची शाख पर बिठाऊंगा और उसके बाद ये जो वॉल मैंने बिल्ड करवाई थी वो मैं तोड़वा दूंगा और मेरा जो बाग है वो सिर्फ और सिर्फ बच्चों के प्ले ग्राउंड के लिए इस्तेमाल होगा। He was really very sorry for what he had done. वो काफ़ी पछतावे का एहसास कर रहा था उस चीज़ के लिए जो उसने किया। So he crept downstairs and opened the front door quite softly and went out into the garden. But when the children saw him, they were so frightened that they all ran away and the garden became winter again. और जब वो बाहर गया आहिस्तगी से दरवाज़ा खोलकर, बच्चों ने उसे देखा और खौफ की वजह से सारे भाग गए और उसका गार्डन दोबारा से वीरान हो गया। Only the little boy did not run, लेकिन वो छोटा बच्चा नहीं भागा। For his eyes were so full of tears, उसकी आंखें आंसुओं से भरी हुई थीं। He did not see the giant coming, उसने उस giant को आते हुए नहीं देखा। And the giant strolled up behind him and took him gently in his hand. उसने उस बच्चे के पीछे जाकर खड़ा हुआ और उसको अपने हाथों में उठाया and put him up into the tree, और उसको दरख्त पर बिठा दिया। And the tree broke at once into blossom, और दरख्त खिल उठा। And the birds came and sang on it, and the little boy stretched out his two arms and flung them around the giant's neck. उसने अपनी दोनों बाहें उस आदमी के गर्दन के गिर्द फैलाईं और खुश हो गया। And kissed him, और उसको बोसा दिया। And the other children, when they saw that the giant was not wait any longer, came running back, and with them came the spring. It is your garden now, little children. उसने कहा कि अब ये तुम्हारा गार्डन है, said the giant. And he took a great axe and knocked down the wall. उसने एक बड़ा कुल्हाड़ा लिया और उस दीवार को तोड़ दिया। And when the people were going to market at 12 o'clock, और जब 12 बजे लोग मार्केट की तरफ जा रहे थे, they found the giant playing with the children in the most beautiful garden they had ever seen. उन्होंने देखा कि वो जो जाइंट था वो बच्चों के साथ खेल रहा था और सबसे खूबसूरत मंजर गार्डन का जो उन्होंने इससे पहले कभी नहीं देखा। ऑल डे लॉन्ग दे प्लेड, वो पूरा दिन खेलते रहे। एंड इन द इवनिंग, और शाम के वक्त, दे केम टू द जाइंट टू बिड हिम गुड बाय, और वो शाम में जाइंट के पास गए और उसको गुड बाय कहा। बट वेयर इज़ योर लिटिल कंपेनियन, तुम्हारा छोटा साथी कहाँ है? ही सेड, उसने कहा, द बॉय आई पुट इन टू द ट्री, वो बच्चा जिसे मैंने दरख्त पर बिठाया था। द जाइंट लव हिम द बेस्ट बिकॉज ही हैड किस्ड हिम, जाइंट उसे बहुत पसंद करता था क्योंकि वो वाहिद बच्चा था जिसने जाइंट को किस किया था। वी डोंट नो, हम नहीं जानते, आंसर द चिल्ड्रन, उन्होंने जवाब दिया। ही हैज़ गॉन अवे, वो जा चुका है। यू मस्ट टेल हिम टू बी श्योर एंड कम हेयर टुमारो, तुम्हें उसे बताना चाहिए कि वो कल यहाँ लाजमी आए, सेड द जाइंट, जाइंट ने कहा। बट द चिल्ड्रन सेड दे डिड नॉट नो वेयर ही लिव्ड, लेकिन बच्चों ने कहा कि हम नहीं जानते कि वो कहाँ रहता है। एंड हैड नेवर सीन हिम बिफोर, और हमने आज से पहले उसे कभी नहीं देखा। एंड द जाइंट फेल्ट वेरी सैड, और जाइंट को, जो जाइंट था, उसे बहुत बुरा महसूस हुआ। एवरी आफ्टरनून, हर दोपहर, when school was over, जब स्कूल की छुट्टी होती, the children came and play with the giant, बच्चे आते और उस giant के साथ खेलते। But the little boy whom the giant loved was never seen again.
वो बच्चा जिसको जाइंट पसंद करता था वो दोबारा कभी वापस नहीं आया। द जाइंट वॉज वेरी काइंड टू ऑल द चिल्ड्रन। जाइंट जो है तमाम बच्चों के साथ बहुत मेहरबान और खुश अखलाक़ी से पेश आता है। येट ही लॉन्ग्ड फॉर हिज फर्स्ट लिटिल फ्रेंड एंड ऑफन स्पोक टू हिम। हाउ आई वुड लाइक टू सी हिम ही यूज्ड टू से। वो सोचता था कि कभी तो ऐसा हो कि मैं उसको दोबारा देखूँ। Years went by, कई साल गुजर गए and the giant grew very old and feeble। वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर और बूढ़ा हो गया। He could not play about anymore। वो बहुत ज़्यादा नहीं खेल सकता था। So he sat in a huge armchair and watched the children at their games and admired his garden। वो बच्चों को खेलते हुए देखता और खुश होता। I have many beautiful flowers, he said, but the children are the most beautiful flowers of all। उसने कहा कि मेरे पास बहुत खूबसूरत फूल हैं लेकिन बच्चे इस गार्डन के सबसे ज़्यादा खूबसूरत फूल हैं। One winter morning, एक सर्दी की सुबह, he looked out of his window as he was dressing। जब उसने बाहर की तरफ देखा, he did not hate winter now। अब वो सर्दियों को नापसंद नहीं करता था। For he knew that it was merely spring asleep। क्योंकि वो सोचता था कि अभी बाहर सोई हुई है and that the flowers were resting। और फूल आराम कर रहे हैं। Suddenly he rubbed his eyes in wonder। अचानक से उसने हैरत के आलम में अपनी आँखों को रब किया and looked देखा और देखता रह गया। It certainly was a marvelous sight। ये बहुत ही खूबसूरत मंजर था। In the farthest corner of the garden was a tree quite covered with lovely white blossom। Its branches were all golden and silver fruit hung down from them and underneath it stood the little boy he had loved। और अचानक से उसने उस बच्चे को देखा उस दरख्त के नीचे खड़े हुए। Downstairs ran the giant in great joy and out into the garden। वो भागते हुए नीचे की तरफ आया। He hastened across the grass। वो ग्रास से भागते हुए गया and come near to the child। और उस बच्चे के करीब पहुंचा। Who art thou? said the giant, and strange awe fell on him and he knelt before the little child। And the child smiled on the giant and said to him, You let me play once in your garden, today you shall play in paradise। उसने कहा कि मुझे आज एक बार फिर आप यहाँ खेलने दें। And when the children ran in that afternoon, they found the giant lying dead under the tree। उन्होंने उस giant को मुर्दा पाया उस दरख्त के नीचे, all covered with white blossom। Thank you so much।